आजा आजा। यहाँ पे देखिए काफी जोरदार बारिश हो रही है और मौसम पूरा बिगड़ गया है। हमारी गांड फट गई है कि कभी भी पानी ऊपर आएगा हमें ले लेगा। देखिए वेव्स कितना बढ़ गया है, बहुत हाई वेव्स आ रहा है, फोन में कम दिख रहा है, लेकिन सामने से देखने में गांड फट रही है। उधर डरे हुए हैं, डर का माहौल। मैं भी चाहता हूँ अब यहाँ पे वीडियो बनाने के लिए आया तो यहाँ पे खड़ा होने में